हेलो दोस्तों, राम राम जी। सुबह के 6 बज चुके हैं। हम अभी सो के उठे हैं। दर्द है रो हमारे बहुत ज़्यादा। बहू हमारी है नहीं है। ये देखो, ये हमारा पोता सो रहा है। देखो ये सो रहा है। इसने हमारी लात मार दी थी कमर में, तो अब कमर से चला नहीं जा रहा। बहुत ज़्यादा दर्द है। अभी चाय भी नहीं बनी है, बनाएगा अब मेरे बेटा बनावेगा। अब जब चाय पीऊँगी गोली लूँगी, जब काम पे लगूँगी। बहुत परेशान है रही कमर से। बहू पीहर चली गई है। वो नो कह रही भेजना 8-10 दिन को भेज दिए। मैंने कि तू भी रहा। अब बेटा ही कर रो। देखो इधर उधर इधर रो रदने को मुँह पर उठो न जावे। सवेरे सवेरे का करूँ। देखो चाय बनावेगो, जब गोली देगो। चाय बनाए के का करें बता, मजबूरी है। अब कह रही हूँ तो आ ना रही न। और 4 दिन रह जाऊँ, और 4 दिन रह जाऊँ, बताओ क्या करें। ऐसे आप बता रही है। देखो ये देखो बासन वासन सब पड़े हैं। देखो अभी पड़ी है सब कुछ रेचन। क्या करूँ, दर्द कल तो बहुत ज़्यादा ना उठ जा रहा। क्या कर सकें। चिमली है, हमें तेल भर रहा है। देखो निकल रहा है हम तो। अभी खुलवाई है मैंने, देखती ना है। कल 2-3 दिन तो मैं खाना बना रही हूँ, तो मैंने देखी है। देखो सफा कर रहा है, इतनी वो है रही है, मेरा तेल भर रहा है। अब सफा कर रहा है। देखो ये है देखो कितना तेल निकल रहा है। देखो दुनिया भर को अब साफ करने तो लग रहा है यार। करेगा ही बहू के हगे समेट रहा है। हाँ देख लो। गोबर ओबर भरेंगे। गौ माता बन रही है, क्या कुनार करेंगे, नवाएंगे दबाएंगे। गौ माता क्या करें, करना पड़ेगा, मजबूरी है, करना पड़ेगा। ये देखो ऊपर जा रहे हैं, बंदर आ गए ऊपर। बंदर डिशे तोड़े दे रहे हैं, न भय काम है। देखो ये देखो ऊपर मोर बैठे हैं। देखो कमर तो चलो भी न जा रहा हूँ, क्या करें, मजबूरी है। ये देखो, ये देखो छत देखो कैसी गंदी पड़ी है। देखो हमारी, ये हमारी रोजी बैठी है, अभी भूखी है। या को दूध फूद कुछ नहीं मिला बेचारी को, क्या करें, कुछ नहीं मिला या को भी उठ ही न जावे। ये देखो छत कितनी गंदी पड़ी है हमारी, साफ नहीं है रही। कमर में दर्द है, लेटरिन कर रखी है कुत्तन में, क्या करें, मजबूरी है बहुत, क्या कर सकते हैं। परेशानी है, कमर में दर्द बहुत है। ये देखो क्या करें। ठीक है जी भैया, राम राम जी।